ये हमारे पास माल आया है नया टायरों का। ये जो है ना भाई लगा रहा है। ये हमारे पास नया स्टॉक आया हुआ है और हम जो है ना इसे बना के लगा रहे हैं। 55 70 12 आया है, इसमें 45 R 12 आया है, 65 70 13 भी आया हुआ है। एक और चौकड़ा मेहरान में इंस्टॉल कर रहे हैं न्यू टायर 145 70 12। और दूसरा हमने चौकड़ा इंस्टॉल किया है फाल्कन का 155 70 12। ये अभी इंस्टॉल किया है। ये आल्टो गाड़ी आई है उसके लिए, ये सामने खुली हुई है गाड़ी, इसमें इंस्टॉल हुआ है। एक और भाई आ गया है, ये भी टायर चेंज करवाने आ गया है।